हेलो गाइस, देखिए ये जो है इस तरीक़े से ये जो ढीला हो चुके हैं। ये देखिए, जब इसको छोड़ रहे हैं तो यहीं नीचे चले जा रहे हैं, तो इसको हम टाइट करेंगे। और यहाँ पे खोलने वगैरह का कुछ भी सामान नहीं है, तो खोलने का सामान नहीं है, तो इसको हम टाइट कैसे करेंगे। देखिए ये ढीला है, ये देखिए। तो इसको जो है कैसे करेंगे टाइट, इसको फेविक्विक से टाइट करेंगे। देखिए आपको ध्यान से करना है कि फेविक्विक की तरीक़े से करना है। देखिए यहाँ पे इस तरीक़े से फेविक्विक लेना है, यहाँ पे थोड़ा से इसको डाल देना है। देखिए यहाँ पे डल गया, उसके बाद इस तरीक़े से करना है। देखिए ये टाइट हो गया। ये देखिए टाइट हो चुके हैं। अब इसको इस तरीक़े से खोल के लगा सकते हैं। इस तरीक़े से ये टाइट हो चुके हैं, तो इस तरीक़े से इसको ऐसे लगाना है। तो ये